समय और कार्य का सवाल है दोस्तों, और हर रेलवे की परीक्षा में ऐसे सवाल पूछे जाते हैं। लेकिन अगर पता होगा आपको कि ए अगर किसी काम को x दिन में कर रहा है, वाई उसी काम को y दिन में कर रहा है, तो दोनों मिल करके इस काम को कितने दिन में करेंगे, एक्स वाई बटा एक्स प्लस वाई। इस फॉर्मूला पर आप तुरंत बना सकते हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ देखिए क्या बोल रहा है, 10 पुरुष किसी काम को 12 दिन में कर रहा है। ठीक है, और उसी 10 महिला उसी काम को 6 दिन में कर रही है। ठीक है, और दोनों को गुना कर दिए, जोड़ देंगे, 12 6 18। ठीक है, 6 तिया 18, 3 चौके 12, 4 दिन में करेगा दोस्तों, ऑप्शन ए। उम्मीद कर रहे हैं दोस्तों आपको सवाल समझ में आ गया। अगर सवाल समझ में आ गया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।